विदाउट एनी रेस गाइस। फोर्थ गियर पे भी थोड़ा सा बबल कर रही है गाड़ी। एंड गाइस विदाउट एनी रेस अपनी गाड़ी फोर्थ गियर पे गाइस इतना जाती है 350 क्लासिक। एंड इसको भी फिफ्थ में शिफ्ट करते हैं गाइस। फिफ्थ पे ज़्यादा झटके नहीं मतलब ठीक है। गाइस अभी झटके देगा तो गाइस 30 से ज़्यादा नहीं जाती 5 गियर्स पे भी विदाउट रेस, विदाउट एनी रेस न्यूट्रल पे गाइस, मतलब विदाउट एनी रेस। फिफ्थ गियर पे गाइस ये जाती है 30 अप्रॉक्सीमेट 30-35। ये गाइस थैंक्स फॉर वॉचिंग।